केरल के वायनाड में बड़ा लैंडस्लाइड हुआ है, जहां पर एक व्यक्ति की मौत हुई है। 8 लोग गंभीर रूप से घायल हैं, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। आपको बता दें, लगातार हो रही बारिश की वजह से ये लैंडस्लाइड हुआ है, जिसकी वजह से ये हादसा हुआ है। इस हादसे में एक व्यक्ति की मौत हुई है, 8 लोग घायल हुए हैं। कई लोगों के मलबे में दबे होने की आशंका के चलते पुलिस और NDRF की टीमें युद्ध स्तर पर राहत एवं बचाव कार्य में जुटी हैं। आपको बता दें, घटना कल्लाड़ी स्थित मीनाक्षी ब्रिज के पास मलपुरम वायनाड टनल परियोजना के निर्माण स्थल पर हुई है, जहां सुरंग से निकाली गई मिट्टी लगातार बारिश के कारण खिसक गई है। इससे कई पेड़ उखड़ गए हैं और सुरक्षा बैरिकेडिंग भी बह गई है। स्थानीय लोगों ने मलबा हटाने के लिए भारी मशीनें भेजने की मांग की है। अधिकारियों के अनुसार खराब मौसम को देखते हुए सोमवार से ही सुरंग निर्माण कार्य एहतियातन रोक दिया गया था।